إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. اللہ کریم نے فرمایا یقیناً او لوگ جڑے نیکی دی طرف نہیں بھجدے نے نیکی دی طرف نہیں دوڑدے نے بلکہ اللہ نے اس آیت طیبہ دے اندر ان لوگاں دا ذکر فرمایا ہے کہ جنہاں دی طرف نیکی بھج بھج کر کے جاندی ہے. اج تو میں تو لوگ ہمیں جناب سردی دے موسم اندر صبح سویرے سویر ہمیں جناب وضو کر کے مسجد دی طرف آنے آ نیکی مل جائے اسی طرح جناب پیسے بھر کے اسی جناب بیت اللہ دے حج واسطے جانے آ اللہ نیکیاں عطا فرماوے زکات دینے آ اللہ نیکیاں عطا فرماوے. مگر اللہ نے ایتھے ان لوگاں دا ذکر نہیں فرمایا ہے کہ جڑے نیکی دی طرف جاندے نے اللہ نے ان لوگاں دا ذکر فرمایا ہے کہ جنہاں دی طرف نیکی بھج بھج کر کے آندی ہے نیکی دوڑ دوڑ کر کے آندی ہے اے کیڑے لوگ نے فرمایا اولئک عنہا مبعدون. اگر ایک آیت دا ترجمہ سمجھ لیا سمجھ لو آج دا مضمون ساڑا مکمل ہو گیا. میں اللہ دا قرآن پڑھے آئے اللہ کریم نے فرمایا ہے اے لوگوں نے جنہ دی طرف نیکی ود ود کر کے آن دیئے اے لوگ کیڑے لوگ نے فرمایا انہاں لوگاں نوں اللہ نے جہنم تو دور کر چھڑے آئے اے لوگ جہنم تو دور ہو گئے نے. اج ان سارے لوگاں دے وچوں میں تذکرہ مخصوص کرنا چاہنا تذکرہ مقصود سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالی حضرت علی نے کی انہ دی طرف کیویں آئیے سنن ترمذی دی روایت ہے جدو آیت پڑھیے ان حدیث ملاواں گے تے میری بات سمجھ آئے گی. سنن ترمذی اندر روایت موجود ہے مرداں وچوں سب تو پہلے ایمان لے آنے والے حضرت ابو بکر صدیق نے رضی اللہ تعالی عورتاں دے وچوں سب تو پہلے ایمان لے آنے والے سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے اور جناب بچیاں دے وچوں سب تو پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالی نو ایمان لے آنے والے نے. بات سمجھ آئی ایمان آیا تے سب تو پہلے پیارے ابو بکر دی طرف آیا ایمان آیا تے سب تو پہلے سیدہ خدیجہ دی طرف آیا ایمان آیا تے سب تو پہلے مولا علی دی طرف آیا. پھر میرے ویر بات سمجھ آئی نا کہ میرا علی نمازی علی میرا علی غازی علی میرا علی بیت اللہ دا حاجی علی میرا علی قرآن دا قاری علی رضی اللہ تعالی موتی میں تا پرواں جے تو قدر کرن والا بنے حضرت علی دا نام آوے تے رضی اللہ تعالی نو دی صدا بلند ہوے کون علی میرا علی زکات ادا کرنے والا علی میرا علی صدقہ خیرات ادا کرنے والا علی میرا علی شہید علی میرا علی بہادر علی میرا علی صحابہ دا مشیر علی میرا علی ابو بکر عمر دا وزیر علی میرا علی جناب محمد کریم دا ویر علی رضی اللہ تعالی یہ دا ایک منفی پہلو انج بندا ہے کہ جڑے جناب حضرت علی دا نام تے لیندے نے مگر بے وضو کر کے حضرت علی دا نام تے لیندے
ने फंगा पी करके हजरत अली दा नाम ते लैंदे ने नशे दी हालत अंदर उन्हां वास्ते इक मनसी पहलू इंज बयान करदा चला जावां मेरा अली फंगियां दा नहीं मेरा अली चरसियां दा नहीं मेरा अली शराबियां दा नहीं मेरा अली रोजे ना रखण वालियां दा नहीं मेरा अली मातम करण वालियां दा नहीं मेरा अली चिमटे बजाण वालियां दा नहीं मेरा अली तकिए दा रवादार नहीं मेरा अली मुते दा रवादार नहीं मेरा अली असदुल्लाह व असदुर रसूल अली रज़ियल्लाहु तआला अनु रज़ियल्लाहु तआला ये मैं ता बार बार रखवा रहा क्योंकि मैं इतने इंज भी छड़ियां लाना चाहना असी है दरवाले जेदा पीर नबी सोना असी है दरवाले जेदा पीर नबी सोना सिद्दीक फारूक गनी दे बाद सिद्दीक फारूक गनी दे बाद है अमीर अली सोना असी है दरवाले जेदा पीर नबी सोना अगला जुमला सुन के तड़प जाना है अली कुरान दा कारी है अली अली कुरान दा कारी है और रखदा सोनी दाढ़ी है और रखदा सोनी दाढ़ी है पैरां तो ज़ुल्फ़ां ताईं पैरां तो ज़ुल्फ़ां ताईं है अखीर अली सोना असी है दरवाले जेदा पीर नबी सोना मैं अल्लाह दा कुरान पढ़ाते इमाम ताज़ा होंदा चला जावे असी हजरत अली नूं मौला मनदे आ क्यों मौला मनदे आ क्योंकि अल्लाह दा कुरान सुन फिर प्यारे नबी जी दा फरमान सुन अल्लाह दा ऐलान होया फरमाया इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मुमिनीन अल्लाह करीम ने फरमाया कि अल्लाह मेरे नबी दा मौला है अल्लाह मेरे नबी दा मौला है हिवें जनाब जिब्रील मेरे नबी दा मौला है हिवें नेक मोमिन हिवें जनाब ओ भी मेरे नबी जी दे मौला है हुण मौला दा तर्जमा समझदा चला जाए जदों मौला अल्लाह नूं आख्या जाएगा अल्लाह मौला बने अल्लाह मुश्किल कुशाए अल्लाह हाजत रवाए मौला दा माना उदो ए होएगा जदों अल्लाह दी तरफ लफ्ज मौला नूं मंसूर कीता जाएगा अल्लाह हाजत रवाए अल्लाह मुश्किल कुशाए अल्लाह बिगड़ियां बनाने वाला है अल्लाह डुबदियां तारने वाला है सर्दियां नूं डबाउण वाला है उदो लफ्ज मौला दा ए माना होएगा जदों प्यारे जिब्रील दी तरफ मौला दा लफ्ज इस्तेमाल होएगा उदो माना ए बनेगा प्यारे जिब्रील मेरे नबी जी दे नौकर ते गुलाम ने मेरे नबी जी दे कोल तशरीफ लेने वाले मेरे नबी जी दे सामने तो सानो करके बैठने वाले वो दो लफ्ज मौला दा तर्जमा होएगा जदो नेक मोमला दी तरफ जिदे अंदर हजरत अबू बकर मेरे नबी जी दे मौला प्यारे उमर मेरे नबी जी दे मौला हजरत उस्मान मेरे नबी जी दे मौला हजरत अली मेरे नबी जी दे मौला सारे सहाबा मेरे नबी जी दे मौला
मौला नेक मोमिन मेरे नबी जी दे मौला वो तो लफ्ज मौला का तर्जमा होएगा मेरे नबी जी दे दोस्त इवें जनाब प्यारे अली रज़ी अल्लाह तआला हजरत अबू बकर मेरे नबी जी दे बेली प्यारे उमर ते उस्मान ते हजरत अली सोने नबी जी दे बेली वो तो लफ्ज मौला का तर्जमा होएगा नाल एक सुनन तिरमिज़ी दी हदीस प्यारे नबी जी ने फरमाया मैं كنت مولاه فعلي مولاه कि जेड़ा मैनू मौला बनाना चाहता है ना मैनू बेली बनाना चाहता है जन्नत अंदर जेड़ा मेरा पड़ोस चाहता है अल्लाह अकबर प्यारे नबी जी ने फरमाया वो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मौला बना लवे यानी अपना दोस्त बना लवे और दोस्त को मुराद ये नहीं है कि जिमें मेरे नबी अलैहिस्सलाम दोस्त को मुराद ये थे बात यह साबित होगी कि मेरे नबी अलैहिस्सलाम बात ते अमल करना जरूरी है ऐसे तरह खुलाफाए राशिदीन यानी हजरत अबू बकर उमर प्यारे उस्मान अली रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाईन इना दिया सीरतां ते भी अमल करना जरूरी है अल्लाह अकबर ओदो मौला दा माना ये होएगा जरा पचीदा जी बात हो गई मुश्किल जी बात हो गई आसान लफ्ज़ां दे नाल इन समझावा कि मेरे नबी जी दी सीरत ते अमल करना जरूरी है ते सहाबा दे नक्शे कदम ते चलना नहीं जरूरी है आसान जे लफ्ज़ अंदर मौला अली समझ आएगा अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह सुनना जरा सुनन तिरमिज़ी दी एक और रिवायत है हजरत अली रजी अल्लाह तआला رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماندل کہ میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ویری میرے کول تشریف لے آئے اودو میں بہت زیادہ نحیف بہت زیادہ کمزور بیماری دے نال گھریا ہویا ایویں جناب میں بڑا زیادہ بیمار دل اگر ہو چکے ہیں بستر تے پیا ہویا मैं अपने अल्लाह के हुजूर हाथ उठाए हुए ने अजे तक मेरे नबी जी तशरीफ नहीं ले आए मैं हाथ उठाई ने दुआ कर ही रहा इधरों जनाब मेरे नबी जी तशरीफ ले आ रहे ने मैं दुआ कर रहा प्यारे नबी जी देख रहे ने तो दुआ के अल्फाज की ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला नो बीमारी के आलम अंदर दुआ कर देने ते पढ़ दे की ने अल्लाहुम्मा इन्का नजली فقد حضر فأرجعني अल्लाह अगर मेरा अजल वाला वक्त करीब आ गया है अगर मेरी मौत का वेला आ गया है अल्लाह मैनू मौत दे नाल राहत अता फरमाए मौत दे नाल आराम अता फरमाए और नाल ही प्यारे अली जी अर्ज कर देने वाइन कान मुताखिरा फरफानी अगर अल्लाह सुने मौत जे दूर है फिर मेरे मौला मैनू शिफाता फरमा दे अल्लाह अल्लाह हूँ अगे जनाब हजरत अली पढ़ देने वाला सबिरनी हजरत अली कहते ने अल्लाह अगर मेरे ते तू आजमाइश लियांदी है ना ते अल्लाह सुने मैनू सबर करन वाला बना हजरत अली पता चलिया साबिर ने हजरत अली कौन ने साबिर ने हजरत अली सबर कर दे भी ने ते सबर दा दर्स भी दे देने सबर सिखा देने अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह वेखो यार हजरत अली बीमार सन प्यारे नबी जी सामने नजर आ रहे ने दुआ कर रहे ने हजरत अली ने इन आखे अल्लाह तू अपने नबी दे वसीले मैनु शिफा अता फरमा आखे अकीदे दी बात भी समझनी चाहिए ना सीरत हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला नो विचो कुछ ना कुछ अकीदे वाली बात भी नजर आनी चाहिए अल्लाह अकबर हजरत अली मुश्किलां नु टालन वाले नहीं उन्हां ते ते खुद मुश्किल आंदी है वो अपने अल्लाह कोलों मुश्किल कुशाई करवांदे हुए नजर आंदे ने अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला नो दुआ कर रहे ने प्यारे नबी
नबी जी का वसीला नहीं पाया। मेरे नबी अलैहि सलात व सलाम दे सामने दुआ करते नजर आते ने, अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह, दुआ तो फारग होए ना, प्यारे नबी जी तशरीफ ले आ चुके सन। मेरे नबी जी जलवा घर हुए हुजूर को तशरीफ फरमाने, प्यारे नबी फरमाते ने अली की मांग रहा से, अल्लाह को की अरसा ला रहा से, जरा दोहरा ना दुआ अपनी, अल्फाज दोहराए प्यारे अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, मेरे नबी जी मुस्कुरा पे। ईमान ताजा हो ना, असल च साढ़े ईमान ही मर मुक गए ने। हजरत अली दे सामने प्यारे नबी जी मुस्कुरा रहे ने, जरा मंजर सामने लिया ना, मेरे नबी जी हजरत अली दे सामने मुस्कुरा पे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, मेरे नबी जी प्यार नाल ठोकर मार देने, प्यार नाल ठोकर मार दे नजर आए ने। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा दे ने, हुण मेरे नबी जी ने भी दुआ वाले हाथ उठाए, प्यारे नबी जी दुआ कर दे ने, अल्लाहुम्मा आफी, अल्लाहुम्मा शफी, अल्लाह मेरे अली नु शिफा अता फरमा दे, मेरे अली नु आफियत अता फरमा दे। मेरे वीर कितने खुश नसीब बंदे ने कि जिन्हां नु मेरे नबी जी दुआ दे रहे ने, जिन्हां वास्ते मेरे नबी जी दुआ फरमा रहे ने। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह, बातां नु क्लोज करते चले जाइए, आखिरी आखिरी बातें बयान करते चले जाइए। सही बुखारी अंदर वाकया मौजूद है, बदर दी लड़ाई वाला वाकया है, जनाब तफसीलन वाकया है, मगर मैं इख्तिसारन बयान करता चला जाना है। एक कुफारे में बदर दे मैदान अंदर काफर सामने खड़े हुए ने, मेरे नबी जी दे सहाबा काफरां दे सामने जलवा कर ने, अल्लाह अल्लाह हिमे जनाब, सब तो पहले हजरत उबैदा सामने आए, हजरत हमजा सामने आए, हजरत अली मुर्तजा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, ये तीनों सहाबा सब तो पहले सहाबा विचों निकले ने, ना अगे बदे ने, हिमें काफरां दे सामने खड़े ने। हुण काफरां दे विचों हिमें जनाब अल्लाह अल्लाह शैबा बिन रबिया आया, उतबा बिन रबिया आया, वलीद बिन उतबा आया है, अल्लाह अल्लाह हजरत अली रजी अल्लाह तआला नु दे मुकाबले अंदर वलीद बिन उतबा आया है ना, ते हफीज जलंधरी हिमें जनाब इस तरह जनाब वाकया बदर नु नक्श कर देने, फरमा देने, उधर हमजा के हाथों उतबा फर्श खाक पर लेटा, उधर हमजा के हाथों उतबा फर्श खाक पर लेटा, अली से था इधर तेग अजमा मक़तूल का बेटा, अली इस शान से रोक रहे थे उसके वारों को कि होता था ताज्जुब नौजवान पर पुख्ता कारों को, यकायक वार खाली देख कर हैदर को जला लाया कि नाजुक वक्त गुजरा जा रहा है ये ख्याल आया, किया नारा हमारा भी तुले एक बार ओ काफिर, संभल देख आई ये अल्लाह की तलवार ओ काफिर, सदाए शेर हक से चाहिए बत कल्बे दुश्मन पर, सदाए शेर हक से छाई है बत कल्ब दुश्मन पर, सिपर उठने नहीं पाई के आई तेग गर्दन पर, न पाई देखने वाली निगाहों ने भी आ
आगाही कब उठी कब गिरी कैसे फिरी देख यदुल्लाही कमाल सर्ब पर हमजा के मुंह से मरहबा निकली सैफ इस्लाम से अल्लाह अकबर की सदा निकली अल्लाह अकबर हजरत अली जर्री सहाबी हजरत अली बहादुर सहाबी अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह बात आखिरी आखिरी बात बयान करिए सही बुखारी दा एक वाकया सुनांदा चला जावा अल्लाह अल्लाह देखो हजरत सलमा रजी अल्लाह तआला प्यारे सलमा बयान फरमा देने के जनाब सारे सहाबा मेरे नबी जी दे नाल में जंगा लड़ते चले गए जनाब गज़वात लड़ते चले गए लड़दियां खैबर दे किले तक पहुंच गए ने अल्लाह अल्लाह पुराने वक्त अंदर एंजोया करदा एक पूरा शहर एक किले अंदर बंद कर लिया जांदा जेड़ा बंदा किले अंदर चला जावे किला पता कर लवे वो पूरे शहर ते कब्जा कर लेंदा जेड़ा किले दे बाहर ही मारिया जांदा वो जनाब किला पता नहीं सी कर सकदा अल्लाह अल्लाह यानी पूरा शहर पूरा इलाका किला बंद है उस किले का नाम खैबर है ओदे अंदर एक जनाब तकब्बुर नाल रहने वाला मरहबे अपने आप नु बड़ा वड्डा जंगजू समझने वाला बड़े ज्यादा हथियार नाल लैस अल्लाहु अकबर और अपने आप ते तकब्बुर ते गुरूर करदा है इवें हजरत सलमा फरमा दे रहे मेरे चचा आमिर रजी अल्लाह तआला अनहु हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला नो गैना मरहब दे जनाब मुकाबले अंदर मैदान अंदर गए ते हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला अनहु नूना ए मरहब कहंदा है तेनू नहीं पता खैबर सारा जानदा है मैं मरहब मेरे तो वड्डा जंगजू नहीं है मेरे तो वड्डा बहादुर ते जर्री तेनु आज तक नजर नहीं आया होएगा हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला नु वो भी फिर जवाब देंदे ने अल्लाह अकबर सही बुखारी दे अल्फाज हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला नु फरमा दे ने कद अलिमत खैबर अन्नी आमिर शाकिस सलाही बकल मुमर्रद हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला नु फरमा दे ने जनाब के आमिर का हथियार बंद जंगजू मेरे कोल बहुत ज्यादा हथियार मैं बड़ा बहादुर ते जर्रियां इतना बहादुर के दुश्मन दी फौज अंदर घुस के दुश्मन नु शिकस्त देने वाला हजरत आमिर ने भी बहादुरी दा मुजाहरा फरमाया है अल्लाह अल्लाह इवें जनाब हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला नु ते देखना दरा वो जनाब ये जनाब सारा मंजर ज़हन अंदर आएगा इधरों मरहबवार करदा है तलवार चलांदा है हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला अपनी ढाल दे नाल वार रोकदे होए नजर आए ने ढाल अगे कर लईए एक हाथ नाल वार नु रोके आए दूसरे हाथ दे नाल इवें तलवार दे नाल ओदी गर्दन ते वार करन लगदे ने इतना जनाब ज्यादा है ताकत वाला मरहबे के इने ताकत लगाई है हजरत आमिर रजी अल्लाह तआला नु दी तलवार प्यारे आमिर गले ते फिर जांदी है हजरत आमिर शहीद हो जांदे ने अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह सहाबा अंदर कोहराम मच गया कि जनाब आमिर ने अपनी तलवार नाल अपना ही गला कट लिया है ये शहादत नहीं शायद जनाब खुदकुशी दे जुमरे अंदर आवे कुछ सहाबा खुदकुशी समझ रहे ने कुछ सहाबा जनाब शहादत समझ रहे ने मेरे नबी जी की अदालत अंदर ये जनाब सारा वाकया चला जांदा है प्यारे नबी जी ने फरमाया सहाबी आमिर थोड़ा जर
पा गया है। एक ते जनाब बहादरी नाल लड़िया है, दूसरा जनाब शहादत दा तमगा हासिल कर गया है। हजरत आमिर नु दोरा सवाब मिलया है। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। इधरो जनाब प्यारे नबी जी फरमांदे ने कल ओ तो जनाब इंज होया करदा है, सारा दिन लड़ाई चलती रहती, सारा दिन जनाब जंग होती रहती, शाम के वेले जंग बंद हो जाती। अपने अपने खेमिया के अंदर अपने अपने जनाब जिथे जिथे पनागा बनी हुई है उत्थे चले जाते। हुण शाम का वेला होया, जंग खत्म हुई है, हुण अगले दिन जंग होएगी। अल्लाह अल्लाह। प्यारे नबी जी सियाब अंदर ऐलान फरमाते ने कल एक ऐसे बंदे नूं मैं इस्लाम वाला झंडा थमावांगा, जेदे ते अल्लाह जेदे हाथ ते अल्लाह फतह अता फरमाएगा, जेदे नाल अल्लाह भी राजी ते अल्लाह दा रसूल भी राजी। ते ओ बंदा अपने अल्लाह ते सोने मुहम्मद रसूल अल्लाह दोवां नाल राजी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहु अकबर। अलगरज हुण सारे सहाबा मेरे नबी जी इतनी बात कह के ना फरमा के अपने खेमे अंदर चले गए। सारे सहाबा कहंदे ने शायद जिहड़े पहले सलाम लेकर के आए ने ना अल्लाह दे नबी उन्हां नूं मौका अता फरमाणगे। कुछ कहंदे नहीं, जिन्हां ने ज्यादा कुरान याद किया होया है ना अल्लाह दे नबी उन्हां नूं मौका अता फरमाणगे। कुछ जनाब अपनी अपनी क्या सराइया, हर बंदा अपने जनाब सेम दौड़ा रहा है। हुण सुबह दा वक्त होया ना, मेरे और तुहाडे प्यारे महबूब पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे नबी जी फजर दी नमाज दे बाद हुजूर फरमाते ने मेरा अली कित्थे गए, अली नजर नहीं आ रहा है, अली किथे चला गया है। सहाबा अर्ज कर देने अल्लाह दे रसूल अली ते जनाब बीमार पिया होया है, ओदियां अखां खराब हुईयां हुईयां ने, अखां दुखणियां हुईयां ने। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह। प्यारे नबी जी फरमांदे ने अली नु बुलाओ, अली नु बुलाया गया। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला रज़ियल्लाहु तआला नु मेरे नबी जी ने बुलाया। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला नु प्यारे नबी जी दे सामने खड़े ने, मेरे नबी जी ने अपना हाथ मुबारक हर गल ते मैनू इत्थे ईमान ताज़ा होना चाहिए, हर गल बड़ी प्यारी है, बड़ी मोहब्बत वाली है। अगर ईमान दियां तहां दे विचों सुनेगा तो इंशाअल्लाह तआला तेनू बात बड़ी समझ आएगी। मेरा नबी मुबारक ते मेरे नबी जी दा हाथ भी मुबारक है। हुण मेरे नबी जी ने अपना हाथ मुबारक अपने मुख मुबारक दे कोल लिआंदा है। प्यारे नबी जी ने अपने मुंह मुबारक विचों लब मुबारक निकाले आए, लब मुबारक निकाल करके हजरत अली भी मुबारक ते हजरत अली दियां अखां मुबारक, प्यारे माली दियां मुबारक अखां ते मेरे नबी जी ने अपना लब पाक लगाया है, लुआबे दान लगाया है। मेरे नबी जी ने जनाब अखां ते लब लगाया है। अल्लाह करीम ने शफाअत फरमा छड़ीए। हजरत अली फरमा दे ने ओदो दियां अखां खराब होइया, ओदे बाद कदी दोबारा अखां खराब ही नहीं होइया। मेरे नबी जी दा लब मुबारक है, सोने मुहम्मद दा लुआबे दान है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अलगरज हजरत अली नु झंडा थमाया। प्यारे अली रजी अल्लाह तआला मरहब के सामने जा देने ना, हुण मरहब फिर उसे तरह तकबर वाले बोल बोलदा है, अल्लाह अल्लाह मैं बड़ा जंग जूआ, मेरे कोल बड़ा ज्यादा असला है, मेरा सारा खैबर जानदा है, मरहब जिहा जंग जू कोई नहीं है। अल्लाह अल्लाह। मगर हजरत अली ने उमर अब मेरा नाम मेरी मां ने हैदर रखा है। हैदर दा माने जंगल दा बिफरिया होया शेर, जंगल दा बिफरिया होया शेर। हैदर हैदर तो सुनया होएगा लेकिन हैदर दा माना नहीं जानते शायद कुछ लोग। हैदर दा माने जंगल दा बिफरिया होया शेर।
حضرت علی فرماتے ہیں میری ماں نے میرا نام حیدر یعنی شیر رکھا ہے۔ اللہ اکبر۔ مقابلے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ مقابلے اندر آئے نے پہلا واری کیتا ہے حضرت علی نے مرحب دے وار کیتا تے مرحب نو شکست دے چھوڑیے۔ اللہ اللہ اس کر کے میرے ویر بات سمجھ آئی حضرت علی بہادر علی حضرت علی صحیح العقیدہ علی حضرت علی صابر علی۔